एक गांव में बुद्ध का आगमन हुआ। उस गांव में एक गरीब दलित रहता था, सुदास। जिस सुबह बुद्ध गांव में आए, सुदास भोर में ही उठ गया था। सूरज निकला तो अपनी झोपड़ी के पीछे जाकर उसने देखा कि उसकी तलैया में कमल का फूल खिला है। बेमौसम कमल के खिलने पर उसने सोचा, अगर इसे बाजार ले जाऊं तो आज जरूर 1 रुपये देने वाला कोई न कोई ग्राहक मिल आएगा। फूल तोड़कर सुदास बाजार की ओर चला। नगर सेठ का रथ रास्ते में मिला। सुदास के हाथ में फूल देखकर उसने रथ रुकवाया और पूछा, कितने में यह कमल दोगे? सुदास की हिम्मत न पड़ी यह कहने की कि पूरा 1 रुपये लूँगा। बोला, बेमौसम का फूल है, जो भी आप दे दें। नगर सेठ ने कहा, मैं इसके लिए 500 स्वर्ण मुद्राएं दूंगा, किसी और को मत देना। तभी राज्य के सेनापति का घोड़ा पीछे आकर रुका। उसने सुदास से कहा, यह फूल मैंने खरीद लिया है। नगर सेठ जितनी मुद्राएं तुम्हें इसके दे रहे हैं उससे 10 गुना ज़्यादा दे दूंगा। उनकी बात अभी चल ही रही थी कि राजा का रथ भी आ गया और उन्होंने फूल खरीदते हुए कहा, सेनापति ने तुम्हें जितने धन का वचन दिया है उससे 10 गुना मुझसे ले लेना। सुदास बोला, जिसके बदले 1 रुपये मिलने की भी मुझे आशा न थी, उसके लिए इतना धन, कारण क्या है? राजा ने कहा, तुम्हें पता नहीं, गांव में बुद्ध आए हैं, हम उनके स्वागत के लिए जा रहे हैं। उनकी कल्पना भी न होगी कि इस मौसम में कोई कमल का फूल उनके चरणों में रखेगा, इसलिए यह फूल मैं ही चढ़ाना चाहता हूँ। सुदास ने कहा, महाराज, मुझे पता न था कि गांव में भगवान का आगमन हुआ, मगर अब मैं इसे बेच न सकूंगा। इतने दिन गरीबी में गुजार दिए तो आगे भी गुजार दूंगा, मगर यह फूल अब सुदास ही चढ़ाएगा। जाहिर है, सुदास से पहले राजा, सेनापति व नगर सेठ बुद्ध के पास पहुंच चुके थे। उन सब ने जाकर उन्हें यह पूरा वाकया सुनाया। फिर सुदास आया, उसने बुद्ध के चरणों में वह फूल रखा। बुद्ध ने भिक्षुओं को संबोधित करते हुए कहा, सुदास शिक्षित नहीं पर विद्यावान है, जिसे जीवन में श्रेष्ठतर मूल्यों का बोध हो, जो श्रेष्ठ मूल्यों के लिए निम्न मूल्यों को समर्पित कर सके, वही विद्यावान है। सुदास गरीब हो सकता है पर हृदय से वह एक सम्राट है। इसलिए आचार्य ओशो कहते हैं, बांटो जो कुछ भी तुम्हारे पास हो, भले वह एक फूल हो, एक गीत हो या बस मौन। जो भी तुम्हारे पास है उसको बांटो। जितना तुम बांटोगे उतनी ही तुम्हारी चेतना विराट होगी, विस्तीर्ण होगी। ओशो।